अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज वीडियो एडिटिंग की जान जो होता है उसके बारे में हम सीखेंगे। पहले बताना था लेकिन किसी वजह से नहीं बता सका, तो आज बताते हैं। आप अगर आप लोगों से एक सवाल है कि अगर आप लोग एक वीडियो देखें और वो खामोश वीडियो हो और उसके मुकाबले में एक वीडियो हो जिसके अंदर थोड़ा शोर शराबा हो या कोई चलने की आवाज़ हो या सीटी की आवाज़ हो या शेर के दहाड़ने की आवाज़ हो या मुख्तलिफ़ आवाज़ें हों, तो आपकी कौन सी वीडियो देखना पसंद करेंगे? तो आपका जवाब यकीनन यही होगा कि आप लोग वो वीडियो देखेंगे जिसके अंदर जो है आवाज़ होगी, चलने की आवाज़ होगी, सूरज के निकलने की, बारिश की आवाज़ होगी, यानी कि जिसके अंदर साउंड होगा। तो आज हम साउंड इफ़ेक्ट के बारे में पढ़ेंगे। साउंड इफ़ेक्ट क्या चीज़ होता है, ठीक है। साउंड इफ़ेक्ट के बगैर जो है वीडियो एडिटिंग बिल्कुल जो है ये ज़ीरो है, ठीक है। साउंड इफ़ेक्ट मुख्तलिफ़ किस्म के होते हैं, उसके बगैर वीडियो जब आदमी एडिटिंग करता है तो वो बिल्कुल ना होने के बराबर होती है। चाहे आप जितनी अच्छी वीडियो एडिटिंग कर लें, अगर उसमें साउंड इफ़ेक्ट नहीं होगा तो वो वीडियो एडिटिंग किसी काम की भी नहीं होंगी। तो ये कुछ साउंड इफ़ेक्ट मैंने डाउनलोड किए हुए हैं, आप लोगों को सुना देता हूँ। इनको हम अपनी वीडियोज़ में इस्तेमाल करते हैं, इससे वीडियो की जो एडिटिंग है वो और भी ज़बरदस्त लेवल पे चली जाती है। जिस तरह ये ब्रेकिंग न्यूज़ की जो है वॉइस है, ठीक है। इस तरह ये ये बारिश की है। इसी तरह ये वाली टॉइनिक साउंड है, फ़नी हॉर्न है। अक्सर आप लोगों ने ये जो है मुख्तलिफ़ वीडियोज़ में ये चीज़ें सुनी होंगी। इस तरह ड्रामेटिक है, ठीक है। टीवी ग्लिच होता है, टीवी इस तरह की आवाज़ें आप लोगों ने सुनी होंगी, ठीक है। इस तरह रन साउंड है, दौड़ने का। तो ये मुख्तलिफ़ जो है साउंड होते हैं। ये दिल की धड़कन का साउंड है। इसी तरह मैं कुछ और भी आप लोगों को सुना देता। ये सस्पेंस का है, कोई ड्रामा फिल्म वगैरह में अक्सर आप लोग सुने होंगे, ठीक है। ये सैड है। इस तरह गन, ठीक है, बंदूक की गोली की चलने की आवाज़ है। ये सारे मैंने यूट्यूब से, स्नैप ट्यूब से डाउनलोड किए। इन सबको कहते हैं साउंड इफ़ेक्ट। सबके सामने मैंने देखा होगा कि साउंड इफ़ेक्ट लिखा हुआ है। तो आप इस तरह ये वाटर ड्रॉप है, पानी के लिए, ठीक है। इस तरह ये सीटी का है, ये मैसेज का है। इस तरह ये कैमरे का है, फ़ोटो जैसे खींचे फ़ोटो क्लिक का है। तो इस तरह ये मुख्तलिफ़ साउंड होते हैं जो हम वीडियो में इस्तेमाल करते हैं, जिससे वीडियो एडिटिंग हाई लेवल की हो जाती है, ठीक है। फिर इस तरह है ये आप लोगों ने ढूंढ के डाउनलोड करके ये देखिए, ये हंसने का है। इसी तरह ये भी है, ठीक है। तो इनको इस्तेमाल करना होता है जहाँ पे आप लोगों को ज़रूरत होती है। इंशाल्लाह इनके बारे में मज़ीद भी सीखेंगे, लेकिन आप लोगों को फ़िलहाल इनके बारे में थोड़ा आइडिया हो जाए इनको डाउनलोड कैसे करना है। आप लोगों को जिस तरह का साउंड इफ़ेक्ट चाहिए होगा, आपने वो जो है ना यूट्यूब पे जाना है, उसका नाम वहाँ से इंशाल्लाह मैं आपको एक दो डाउनलोड करके भी दिखा दूँगा ताकि आप लोगों के लिए आसान हो जाए। तो ये साउंड इफ़ेक्ट के बगैर वीडियो एडिटिंग बिल्कुल जो है ना होने के बराबर होती है। तो ये आप लोगों को ये भी आइडिया होना चाहिए कि ये साउंड इफ़ेक्ट क्या चीज़ होता है। शुक्रिया।